क्या आप लोग ऐसे एक दिल बना पाएंगे? फिर उसके बाद ऐसे एक पाही खींचनी है इधर भी। फिर ऐसे एक सीधी और पाही खींचनी है। थोड़ा आराम आराम बोलिए आप लोग। थोड़ा फिर ऐसे एक पाही खींच देनी है इधर भी। ऐसे 3-3 नंबर करके कर लेंगे। बच्चे लोग आराम आराम बोले थोड़ा। फिर ऐसे एक मुंह इसका बना लेंगे। फिर इधर ऐसे करके ऐसे कर लेंगे। फिर इधर ऐसे फिर ऐसे कर लेंगे। इसका गोल बना दीजिए यहाँ पर। क्या बन गया?